बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैटीज़ किचन में आज मैं पैकेट वाली चिकन की बिरयानी बना रही हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आपके लिए ये बनाना आसान हो जाएगी और इसको मैं एक रायते के साथ सर्व कर रही हूँ। तो चले देखते हैं कि ये बिरयानी बनाने के लिए हमें किन अशिया की ज़रूरत है। बिरयानी के लिए मैंने 4 लेग्स लिए हैं और उनके 3-3 पीस करवा लिए हैं। एक पैकेट आप ले लीजिए बिरयानी का मसाला। ऑयल डालें पतीली में। एक मीडियम साइज़ की प्याज को आप काट कर ऑयल में डाल दीजिए और इसको आप लाइट ब्राउन करेंगे। 2 हरी मिर्च और 3 छोटे साइज़ के टमाटर आप डालकर तो डालें। 5 से 6 टेबलस्पून आप दही लीजिए और इसमें एक रेडीमेड बिरयानी मसाला डाल दीजिए और इसको मिला लें। 1 से 2 मिनट तक आप टमाटर और प्याज को भून लीजिए, फिर हम इसमें चिकन डालेंगे। 1 से 2 मिनट तक आप इसको भून लीजिए। लहसुन अदरक पेस्ट आप 1 टेबलस्पून इसमें डाल दीजिए। लहसुन अदरक पेस्ट डालकर आपने इसको जब 2 मिनट तक भून लिया है, अब इसमें दही का पेस्ट डालेंगे जिसमें हमने मसाला डाला है। दही डालने के बाद अब आप इसको मज़ीद 5 से 6 मिनट तक अच्छी तरह से भून लीजिए। 5 आलू हैं, ये मीडियम साइज के हैं, अब आप डाल दें इसमें। तीन कप के करीब आप चावल ले लें। आलू डालने के बाद मैंने पानी नहीं डाला है और मैंने 8 से 9 मिनट का टाइम दिया है। अब मैंने चूल्हा बंद कर दिया है। चावल धोकर आप इनको 15 मिनट के लिए भिगो दीजिए। चावल बॉईल करने के लिए मैंने पानी को रख दिया है चूल्हे पर। चिकन को मैंने निकाल कर प्लेट में रख लिया है। 2 हरी मिर्च हैं, 1 टीस्पून ज़ीरा है और 1 टीस्पून नमक है और साथ इसके 2 बे लीव्स हैं। जब पानी में बॉईल आएगा तो ये डालेंगे हम। पानी में अब बॉईल आ रहा है, अब हम इसमें ये डाल देंगे। अब आप इसमें चावल डाल दें और चावल आपने सिर्फ 6 मिनट तक बॉईल करने हैं। चावल डालकर आप इन्हें सिर्फ एक दफ़ा चम्मच से हिला दीजिए। पैन के ऊपर आपने ढक्कन नहीं रखना। 1 टीस्पून केवड़ा और 1 टीस्पून ही आप रोज़ वाटर लेंगे। 6 मिनट हो चुके हैं, अब आप चावल छान लीजिए। अब इनमें से आधे चावल आप डालें पतीली में और जो चिकन बनाया है अब आप वो डाल दीजिए सारा। बाकी के जो आधे चावल हैं वो डाल दीजिए और इसको अच्छी तरह से ऊपर से कवर कर दीजिए चावलों को। 4 टेबलस्पून के करीब आप मक्खन लीजिए और उसको आप गरम कर लीजिए। जर्दे का रंग आप इसमें डालें, 1/2 टीस्पून है और इसके साथ आप फ्राइड अनियन डाल दीजिए। ये रेडीमेड मैंने लिए हैं वो डाल रही हूँ। केवड़ा एसेंस और रोज़ वाटर डाल दीजिए इसमें और आप जो मक्खन है, कलर है और इसके साथ जो फ्राइड अनियंस हैं वो भी डाल। अब 1 चम्मच लेकर आप इसको इसमें बस इस तरह से करके आप इसमें छोटे छोटे से सुराख कर दीजिए ताकि स्टीम अच्छी तरह से चावलों में हर तरफ जाए। 30 से 35 मिनट तक आप इसको दम दीजिए। चलें अब मैं दम खोलने लगी हूँ। खीरा लेकर आप उसको कद्दूकश कर लीजिए। दही ले लीजिए आप 2 कप के करीब और इसमें आप डालें 1/2 टीस्पून है ज़ीरा और 1/2 टीस्पून है काली मिर्च और 1/2 टीस्पून ही नमक है और इसके साथ एक मीडियम प्याज है, उसको आप दानेदार काट लीजिए और आधा खीरा है, मैंने उसको कद्दूकश कर लिया है और उसके साथ ये 1 हरी मिर्च है, ये डाल लीजिए।
वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया है तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। अल्लाह हाफिज़।